नमस्कार दोस्तों, डीके टेक्निकल एक्सपेरिमेंट चैनल में आपका स्वागत है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि यह स्ट्रेंजर का पीबीटी 501 एम्पलीफायर है जो कि हमारे पास रिपेयर के लिए आया था। इसके बीटी बोर्ड में BC 548 ट्रांजिस्टर खराब था, इसलिए सरसराहट और कटकट की आवाज आ रही थी। DRK, DJ, DRK.